মৃতদেহ বাড়ি পৌঁছে ফেরার পথে একটি অ্যাম্বুলেন্স নয়ঞ্জলিতে উল্টে পড়ে ঘটনাস্থলেই প্রাণ হারান দুই যুবক জানা গেছে গল্পখরের বাসবাড়ি এলাকায় ছেলের হাতে খুন হন জামিল আক্তার নামে এক ব্যক্তি শনিবার ইসলামপুর মহুকুমা হাসপাতালের মর্গে ময়নাতদন্তের পর মৃতদেহটি অ্যাম্বুলেন্সে করে বাড়ি পৌঁছানো হয় মৃতদেহ পৌঁছে দিয়ে ফেরার পথে অ্যাম্বুলেন্সটি ঝাড়বাড়ি এলাকায় পৌঁছালে একটি মোটরবাইককে ধাক্কা মেরে নয়ঞ্জলিতে পড়ে যায় স্থানীয়রা তৎক্ষণাৎ উদ্ধার কাজে নামেন এবং আহত দুই বাইক আরোহীকে লোধন প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে নিয়ে যান সেখানে চিকিৎসকরা তাদের মৃত বলে ঘোষণা করেন মৃত দুই যুবকের নাম নব ও উৎপল পাল দুজনেরই বাড়ি ঝাড়বাড়ির খোয়া এলাকায় এই ঘটনায় গোটা এলাকায় নেমে এসেছে শোকের ছায়া পুলিশ দুর্ঘটনাস্থল থেকে মৃতদেহ উদ্ধার করে ময়নাতদন্তের জন্য ইসলামপুর মহকুমা হাসপাতালে পাঠিয়েছে ঘটনার তদন্ত শুরু করেছে গোয়ালপোখর থানার পুলিশ उनका सोलह सत्तर उनको सारा चीज मालूम है अच्छा ये जो हादसा हुआ है इस तरह से वो कर दिया जो एक बेटा या बेटी है सताईस साल उम्र हुआ हुआ अच्छा अच्छा चौबीस साल इनका चौदह साल उम्र है नाम है ये हमारे वहाँ के मेम्बर साहब है ईश्वर है तो ये रिलेटिव, का ही हमारा रिलेटिव है। क्या तो साफ तो तो सुबह से ही वो मैटर को लेकर तो चिंतित में था दुखद था अब ये अचानक भी फिर जब एम्बुलेंस गाड़ी आने के बाद ये जो हादसा हो गया इसके ऊपर बयान तो सब नहीं है क्या बोले ऐसा हादसा शायद मुझे नहीं लगता है इस तरह का वाकत कभी हुआ भी होगा जैसे एक ही दिन में तीन तीन जो है हादसा एक हो चुका है और साथ साथ जो तो है जो जो इस तरह से यादव से परिवार के लोग आ रहे हैं उनको इस तरह से उनका कैसे अब जो भी होगा हमारे तरफ से जो भी मंत्री साहब की तरफ से हमारे जिला परिषद के सरकारी सभा मसूद की तरफ से जो भी हो होकर वीडियो साहब को दिया गया है और आजी साल से भी बातचीत हुई है थाना से भी पुलिस आए हुए हैं और जो फरार है और आई साहब को बोला गया कि भाई जो फरार ड्राइवर है उनको जो है पकड़ा जाए और गाड़ी वही पे चला केलाबीस हुआ है आयोजन को भी निकाला परिवार के साथ में हमारे प्रशासन है मंत्री साहब भी है हमारे जिला प्रतिम साहब की उसी तरफ हम भी सुने देखने एम्बुलेंस रखने के बाद वापस आ रहा था उसी उसी जगह में सुने कि एम्बुलेंस आते वक्त ये लोग पैदल सुने जब अच्छा। ये लोग जा रहा था तालाब के पास ये दोनों को तालाब में लेके एम्बुलेंस गिर गया है और ड्राइवर वहाँ से मौका से फरार हो गया अच्छा में जब लोग पहुंचे पहुंचने के बाद यहाँ लेके आया लेकिन यहाँ आने के बाद डॉक्टर बोला कि ये लोग देखो